ये है मेरा क्यूट सा छोटू सा पार्सल। हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल आयशा शॉर्ट। चलिए अनबॉक्स करते हैं इस पार्सल को, जिसमें 4 तरीके के अलग अलग ईयरिंग आपको देखने को मिलेंगे। और ये पता नहीं किस तरीके की पिन्नी होती है, जिसको फोड़ने में बड़ा ही मजा आता है। देख सकते हैं आप, ये अलग अलग तरीके के 4 ईयरिंग है। आपको जो सा पसंद आए मुझे कमेंट में बताना, आपको कौन सा ज्यादा बेटर लग रहा है। ये फर्स्ट है जिसमें मिरर लगा हुआ है, जिसमें आप अपना फेस को ऐसे ऐसे और कैसे भी देख सकते हैं। लगी इतने प्यारे रहते। मीडियम साइज है और ये इस तरीके से मिलेंगे, जिसमें एक तरीके की झुमकी लटकी हुई होगी नीचे। वाह, ब्यूटीफुल और अमेजिंग। और ये इसमें भी मिरर है, आप चेक कर सकते हैं। आपकी लिपस्टिक तो नहीं बिगड़ी क्योंकि इसमें मिरर लगा हुआ है। और ये वाला डबल लेयर में इस तरीके से मिलेगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।